नहीं है। इधर थोड़ा सा खिंचाओ, थोड़ा ज़्यादा होगा, ठीक है ना, इस साइड, क्योंकि इधर थोड़ी सी ये चीज़ें टाइट हैं हमारी, इस साइड, ठीक है। सीधा बैठो, सीधा पैर सीधा करो, थोड़ा सा ऊपर जाओ, बस ठीक है। ठीक है, छोड़ी, रिलैक्स, ठीक, ठीक है। मैं तो कवर ले लूँ, और नीचे आ जाओ, हाथों को चिपको, ठीक है। इस साइड आ जाओ, इधर छोड़ो, ठीक है, ठीक है। पेट के बल जाओ और नीचे आ जाओ, चेहरा इस पे रखो सीधा, गहरी सांस लो, हाथों को बाहर, फिर से गहरी सांस लो, छोड़ो, ठीक है, दोबारा, ठीक है, ऊपर और, ठीक, फिर से, गहरी सांस लो, छोड़ो, ठीक है, अगेन, छोड़ो, ठीक है, सीधा हो जाओ, ठीक है, दोनों घुटने मोड़ो, हाथ यहाँ रखो, बस ठीक है, दोनों घुटने मोड़ो और कमर उठा जाओ, ठीक, उठ के बैठ जाओ,
सीधे बैठो एकदम। ये कंधा आपका इस साइड से नीचे है, ये थोड़ा सा ऊपर है, ये नीचे लगता है ऐसा शीशे में देखने पे? नहीं, हमें तो कुछ महसूस नहीं होता। शीशे में देखने पे भी ध्यान से, ये कंधा नीचे है, ठीक है। इसीलिए मैं बोल रहा था ना इस साइड की मांसपेशी टाइट है, यही पोस्चर की प्रॉब्लम है। बताया था उन्होंने? नहीं, ऐसा कुछ नहीं बताया था। MRI देख के बोले कि थोड़ा सा प्रॉब्लम है, सही है। यहाँ पे भी जाके दोनों का इधर कर लो, दोनों का इधर, यहाँ बैठ। हाथों को ऐसे पकड़ो, सबके पीछे लो, ठीक है, हम पीछे ले जाएंगे, ठीक है। बैठो बैठो बैठो, रिलैक्स। ठीक है, अभी चल के दिखाओ।